दोस्तों नमस्कार। मैं आपका दोस्त डॉक्टर एस तबरेज। मेरा यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे एलर्जी। एलर्जी के बहुत तरह के होते हैं, हम आपको शॉर्ट में बताएंगे कि एलर्जी क्या होता है। जैसे किसी को ठंडा में गए या फ्रिज का पानी पी लिया, या गर्म मौसम चेंज हो रहा है, बदल रहा है, गर्म आ गया, या कुछ खा लिया कुछ ऐसा चीज़ जैसे धूल धक्कर आ गया, तो उसमें तुरंत सर्दी आना, छींक आना, नाक बहना, इस टाइप का खांसी होना सूखा, तो ये साइनोसाइटिस होता है। तो इसको डॉक्टर के पास आप जाते हैं, डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट देता है या फिर इससे कैसे बचें या क्या करना चाहिए, हम इसी के बारे में आपको जानकारी देंगे। और वीडियो को प्लीज़ पूरा वॉच कीजिएगा, आपको फ़ायदा होगा। चलते हैं अपना टॉपिक की तरफ। एलर्जी ये आपको जानलेवा बीमारी नहीं है, लेकिन बहुत ही ख़राब परेशान करने वाला है। तो एलर्जी, अब इसमें डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट देते हैं अपना, आप उनके पास जाते हैं, उनका आपका सारा सिम्टम देके कुछ ब्लड टेस्ट भी लेते हैं। उनका ब्लड टेस्ट भी होता है कि किस किस चीज़ से आपको एलर्जी है, तो उससे बचने के लिए क्या क्या आपको एडवाइस करता है, तो वो टेस्ट करने के बाद। तो ये वीडियो हम बना रहे हैं सिर्फ आपको जागरूक करने के लिए, और सभी को कम से कम सही जानकारी हो और कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, किस टाइप का क्या करना चाहिए। तो इसी के बारे में आज हम आपको जानकारी देते हैं। चलते हैं अपना टॉपिक के पास। नंबर 1 में आपको अगर पुराना एलर्जिक है, हिस्टा फ्री एम 21 टेबलेट 1/1 एट बेड टाइम। दूसरा में हो गया आपको टेसी लॉक 150 mg 15 टेबलेट सुबह शाम। तीसरा में हो गया आपको रॉक्सिड 150 mg 15 टेबलेट 1/2। चौथा में हो गया आपको डेसिवियर नेजल ड्रॉप 2 ड्रॉप्स 2 टाइम, और एक सेलिन 40 टेबलेट 1/2। तो दोस्तों थोड़ा सा अगर आपको देखने में कम दिक्कत हो रहा है तो थोड़ा आप इसको क्या कहते हैं, फैला करके देख सकते हैं। हाँ, तो हिस्टाफ्री एम 21 टेबलेट है, ये 1/1 एट बेड टाइम, सोने के बाद, खाने के बाद खाना है। रात में खाना खाने के बाद जब सोने जाइएगा तब खाइएगा, एक टाइम बेड टाइम। और दूसरा हो गया आपको एसी लोग 150 mg 15 टेबलेट सुबह शाम खाने के बाद। तीसरा में है रॉक्सिड 150 यानी 150 mg 15 टेबलेट, एक सुबह एक शाम खाने के बाद। चौथा में हो गया नेसिवियर नोजल ड्रॉप, या कोई भी ड्रॉप इस टाइप का ले सकते हैं इसी कंपोजिशन में। ये नाक में डालने के लिए है, 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम, अलग अलग, रात में 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम। और पाँचवा में हो गया सेलिन 40 टेबलेट, यानी एक टेबलेट सुबह एक टेबलेट शाम। ये चूज़ करके टॉपिक के तरह चूज़ करके खाना है। तो ये तो हो गया आपको मेडिसिन फर्स्ट एड का। लेकिन इसमें परहेज परहेज बहुत ज़्यादा मायने रखता है। इस परहेज में जैसे इसको हम बताएंगे आपको, परहेज में मोटा मोटी जैसे आपको रोड में चल रहे हैं तो मास्क पहन के चलिए, धूल धक्कर नाक में नहीं जाना चाहिए। या गर्मी का दिन है तो आप ठंडा पानी तुरंत नहीं पिए, तुरंत कहीं से आके ठंडा पानी मत पीजिए, फ्रिज का पानी मत पीजिए, कोल्ड ड्रिंक मत पीजिए, और क्योंकि आपको एलर्जी है उससे भी आपको परेशानी हो सकता है। कहीं धूल धक्कर का काम हो रहा है या कुछ हो रहा है तो वहाँ पर आप जाइए तो मास्क पहन के जाइए, हिसाब से जाइए। और खान पीन में विशेष ध्यान रखना है। और आप ये आपको 20 दिन का ट्रीटमेंट लेने के बाद देखिए कैसा होता है। उसके बाद आप फिर अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, बढ़िया डॉक्टर से दिखाइए क्या है वो ब्लड टेस्ट करेंगे। ये तो मोटा मोटी हम आपको फर्स्ट एड केवल जानकारी के लिए दे रहे हैं कि आप इससे सतर्क रहें, बच के रहें।